वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू, वेलकम यू ऑल इन क्लास 11th इकोनॉमिक्स. सो एज़ यू ऑलरेडी नो, वी आर कंटिन्यूसली स्टडिंग द स्टैटिस्टिक्स फॉर इकोनॉमिक्स. सो वी रीच टू लास्ट चैप्टर ऑफ स्टैटिस्टिक्स फॉर इकोनॉमिक्स. सो द नेम ऑफ द चैप्टर इज़ द इंडेक्स नंबर, ओके, चैप्टर 12. सो इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी In this chapter, we are going to study the what is index number, the meaning of the index number, features of the index number, what are the different features of this index number, advantages of the index number, problem or difficulties in the construction of the index number, limitation of the index number, methods of the construction of the index number, in which we have to study the unweighted index number and weighted index number, and some important index number in which we have to deal with consumer price index, wholesale price index, agricultural production index and the Sensex production index and the industrial production index. So next topic that we are going to study is uses of the different types of the index number. Inflation and the index number, what are the relation between inflation and the index number, list of the formulas and the abbreviation which is used in the construction of the index number. So in this chapter we are going to deal with all these topics one by one, okay. So firstly we will start with the introduction of the index number, okay. So we have learned in the previous chapter how summary measures can be obtained from the mass of data. Now we will learn how to obtain summary measure of change in a group of related variables, okay. इस last chapter में हमने ये पढ़ा कि कैसे हम कोई भी जो mass data है, मतलब जो बहुत large amount में data given है, उसका हम कैसे summary find out कर सकते हैं. So now we will learn, अब हम क्या पढ़ेंगे, we obtain summary measures of change in group of related variables. कि summary किसका find out करेंगे, जो भी कोई भी variables के group में अगर कोई change हो रहा है, उसके change कैसे हो रहा है या क्या उसमें change हो रहा है, उसका summary अब हम लोग find out करेंगे. So we observe change in industrial output, price, income level, supply of money, etc. in order to know the extent of change over a period of time, we use index number, okay. अब हम क्या find out करेंगे, change in industrial output, कि industrial output में कितना change हुआ है, prices में कितना change हुआ है, income level में कितना change हुआ है, जो money की supply हो रही है economy में उसमें कितना change हुआ है. So in order to know the extent of change over a period of time, कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, डिफरेंट डिफरेंट पीरियड ऑफ टाइम में कितना ज़्यादा चेंज हुआ है, उस चेंज को पढ़ने के लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, जानने के लिए हम लोग पढ़ते हैं इंडेक्स नंबर. वी यूज़ इंडेक्स नंबर, हम इंडेक्स नंबर को यूज़ करते हैं. हिस्टोरिकली द फर्स्ट इंडेक्स नंबर वॉज कंस्ट्रक्टेड इन 1764 टू कंपेयर द इटालियन प्राइस इंडेक्स, ठीक है. अगर हम लोग उसकी हिस्ट्री पे जाते हैं कि कब इसका स्टार्टिंग हुआ था, कब इंट्रोड्यूस हुआ था, तो ये फर्स्ट टाइम कब कंस्ट्रक्ट हुआ था, 1764 में कंस्ट्रक्ट हुआ था, टू कंपेयर, क्या कंपेयर करने के लिए, इटालियन प्राइस इंडेक्स, कि जो भी इटली की है, इटली का जो प्राइस इंडेक्स है, कि प्राइस में कितना ज़्यादा चेंज हो रहा है इन 1750 का जो भी प्राइस कितना चेंज हुआ है विद द प्राइस लेवल इन 1500, कि उसको किसके साथ कंपेयर किया गया, कि प्राइस इंडेक्स 1750 में कितना था, व्हेन वी कंपेयर इट विद द प्राइस इंडेक्स इन द प्राइस लेवल इन द 1500, ठीक है. 1500 से हम लोग 1750 को क्या किए, कंपेयर किए कि प्राइस में कितना ज़्यादा चेंजेस आया है. सो इनिशियली इंडेक्स नंबर वर यूज टू मेजर इफेक्ट ऑफ चेंज इन द प्राइसेस, बट टोटली इंडेक्स नंबर हैव बिकम वाइडली यूज measure to study changes in cost of living, production, export, imports, okay. So इसमें क्या कह रहा है कि initially starting में क्या होता है, index number
मेजर क्या करता है कि प्राइस में कितना ज़्यादा चेंजेस आया है। बट टुडे जब हम लोग शुरू की बात करते, जब ये इंट्रोड्यूस हुआ था, तब बस प्राइस में कितना चेंज आया है हम बस उसी के लिए ही पढ़ते थे। बट अब क्या है कि इंडेक्स नंबर हैव बिकम वाइडली यूज मेजर। अब इंडेक्स नंबर क्या बहुत वाइडली यूज मेजर है, क्या स्टडी करने के लिए, स्टडी टू चेंज इन द कॉस्ट ऑफ लिविंग, कि कॉस्ट ऑफ लिविंग को अगर हमको चेंज में शो करना है उसके लिए, प्रोडक्शन में अगर शो करना है कितना ज़्यादा चेंजेस हुआ है, एक्सपोर्ट में कितना चेंजेस हुआ है, इम्पोर्ट्स में कितना चेंजेस, तो इन सारे को स्टडी करने के लिए हम क्या करते हैं, इंडेक्स नंबर को यूज़ करते हैं। सो इन दिस चैप्टर वी विल स्टडी अबाउट इंडेक्स नंबर इन डिटेल। तो इस चैप्टर में हम क्या करने जा रहे हैं, इंडेक्स नंबर को डिटेल में क्या करेंगे, हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसका जिस्ट समझ में आया, इसमें यही है कि इंडेक्स नंबर में हम ये चेंजेस को शो करते हैं कि कोई भी प्राइस में कितना ज़्यादा चेंज आए। अगर हम ये बोलते हैं कि 2018 में प्राइस कुछ थी, हम उसको कंपेयर करना है 2020 में कितनी प्राइस थी। प्राइस को अगर हमको कंपेयर करना है, या इंपोर्ट एक्सपोर्ट को हमको देखना है, 2018 में कुछ टन्स हम लोग क्या कर रहे थे, इतना एक्सपोर्ट कर रहे थे। अब 2020 में देखना है कि कितना एक्सपोर्ट हमने किया। तो इस चेंजेस को स्टडी करने के लिए कि एक्सपोर्ट में आपका कॉस्ट ऑफ जो लिविंग हो रहा है, प्रोडक्शन में कितना ज़्यादा चेंजेस आए, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्स नंबर को यूज़ करते हैं। राइट, सो वी विल डील विद द इंडेक्स नंबर मीनिंग ऑफ द इंडेक्स नंबर। सो बिफोर वी अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ इंडेक्स नंबर, लेट अस स्टडी दीज एग्जांपल्स। हम लोग को पहले क्या होता है इंडेक्स नंबर को समझने से पहले हम कुछ एग्जांपल्स को देखते हैं। सो रबी गोज टू द मार्केट आफ्टर अ लॉन्ग गैप। ठीक है, रबी क्या है, वो मार्केट गया बहुत गैप के बाद। सो ही फाइंड्स दैट द प्राइस ऑफ द मोस्ट कमोडिटी हैव चेंज्ड। उसने ये देखा कि जो प्राइस है बहुत सारी कमोडिटी की, वो चेंज हो गई है। सम आइटम हैव बिकम कॉस्टलियर, बहुत सारे आइटम क्या हो गए हैं, कॉस्टलियर हो गए। वाइल अदर हैव सम बिकम चीपर, और सब क्या हो गए हैं, चीपर हो गए हैं। सो ऑन हिज रिटर्न फ्रॉम द मार्केट ही टेल्स हिज फादर अबाउट द चेंज इन द प्राइस ऑफ ईच एंड एवरी आइटम। ही इट इज़ बीविल्डरिंग टू बोथ, मतलब बीविल्डरिंग मीन्स कि शॉक कर देना दोनों को। इसमें क्या कह रहा है कि जो रबी था, एक पर्सन था, वो क्या क्या मार्केट गया बहुत दिनों बाद, ही फाइंड्स दैट, उसने ये देखा कि जो ज़्यादातर जो भी कॉमोडिटीज़ हैं उनकी प्राइस में क्या हो गया है, चेंजेस आ गया है। सम आइटम्स हैव बिकम कॉस्टलियर, उसमें कुछ आइटम्स क्या हो गए हैं, वो कॉस्टलियर हो गए हैं। वाइल अदर हैव बिकम चीपर, और उसमें से कुछ आइटम्स क्या हो गए हैं, वो चीपर हो गए, इनकी प्राइस कम हो गई है। सो ऑन हिज रिटर्न, जब वो रिटर्न हुआ मार्केट से, ही टेल्स हिज फादर अबाउट द चेंज इन द प्राइस ऑफ ईच एंड एवरी आइटम। तो ये इसने, उसने क्या किया, रबी ने अपने फादर को बताया कि प्राइस में कितना ज़्यादा चेंजेस हो गया। सो इट इज़ विल्डरिंग टू बोथ, ये न्यूज़ क्या थी, दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग थी। नेक्स्ट एग्जांपल कह रहा है, एन इंडस्ट्रियल वर्कर वॉज अर्निंग अ सैलरी ऑफ ₹1,000 इन 1982। ठीक है, एक इंडस्ट्रियल वर्कर है, वो क्या, उसकी सैलरी 1982 में 1,000 थी। टुडे ही अर्न्स 12,000, अभी वो 1982 में उसको 1,000 मिल रहा था, और अभी जब हम बात करते हैं, अभी उसको कितना मिल रहा है, 12,000 मिल रहा है। कैन हिज स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बी सेट टू बी हैव राइजन 12 टाइम्स ड्यूरिंग दिस पीरियड। क्या हम इसको ये कह सकते हैं कि जो उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो इंक्रीज़ हुई है 12 टाइम्स ड्यूरिंग दिस पीरियड, क्योंकि उस टाइम उसको 1982 में 1,000 मिल रहा था, अभी उसको 12,000 मिल रहा है। क्या मतलब, इसमें ये कह रहा है कि क्या उसकी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो 12 टाइम इंक्रीज़ हुई है। एंड बाई हाउ मच शुड हिज सैलरी बी रेज सो दैट ही इज़ अ वेल ऑफ एज बिफोर, और उसकी कितनी ज़्यादा सैलरी इंक्रीज़ करे जो वो अपने पहले की कंडीशन से ज़्यादा बेटर कंडीशन में
हो. सो दीज आर द सैम्पल्स ऑफ क्वेश्चंस यू कन्फ्रंट इन योर डेली लाइफ. ये सारे ऐसे सैम्पल्स हैं जो क्वेश्चंस हैं जो आप क्या डेली लाइफ में आप इसको कन्फ्रंट करते हो, उनको देखते हो. सो अ स्टडी ऑफ इंडेक्स नंबर हेल्प इन एनालाइजिंग दीज क्वेश्चंस. अब जो इंडेक्स नंबर की हम स्टडी करते हैं तो उसके थ्रू हम इन्हीं सारे क्वेश्चंस को एनालाइज करते हैं. ठीक है, नेक्स्ट है आपका व्हाट इज़ एन इंडेक्स नंबर. आपका क्वेश्चन क्या है कि अब इंडेक्स नंबर होता क्या है. सो एन इंडेक्स नंबर इज स्टैटिस्टिकल डिवाइस. इंडेक्स नंबर क्या है? स्टैटिस्टिकल डिवाइस है फॉर मेजरिंग चेंजेस इन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है, इंडेक्स नंबर क्या है? स्टैटिस्टिकल डिवाइस है क्या करने के लिए? मेजरिंग चेंजेस इन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स की स्टैटिस्टिकल डिवाइस है जिसको हम क्या करते हैं, जो भी मेजर करते हैं चेंज इन द मैग्नीट्यूड, कि जो भी मैग्नीट्यूड का उसको चेंज ऑफ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स, जो भी रिलेटेड वेरिएबल्स हैं उनमें कितना ज़्यादा चेंजेस हुआ है उसके मैग्नीट्यूड को मेजर करते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ओके, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मतलब कि इंडेक्स नंबर एक स्टैटिस्टिकल डिवाइस है जिसको हम क्या करते हैं, विच इज़ मेजर डिवाइस है जिसको हम मेजरिंग चेंजेस इन द मैग्नीट्यूड, जिसमें हम क्या क्यों यूज़ करते हैं, जो भी चेंजेस हो रहा है मैग्नीट्यूड जो ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स हैं उनमें कितना ज़्यादा चेंजेस हो रहा है उसको मेजर करने के लिए ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. सो इट इज़ द मेजर ऑफ द एवरेज चेंज इन अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स ओवर टू डिफरेंट सिचुएशन. ठीक है, ये मेजर है ऑफ द एवरेज चेंजेस करते हैं हम इसमें इन अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल्स, जो भी रिलेटेड वेरिएबल्स हैं उनको एवरेज चेंज देखने के लिए ओवर टू डिफरेंट सिचुएशन, टू डिफरेंट सिचुएशन की कंडीशन में. दस वी कैन से दैट द इंडेक्स नंबर ऑफ होलसेल प्राइसेस 1115 फॉर जैन 2008 कंपेयर टू जैन 2007. ठीक है, हम ये कह सकते हैं कि इंडेक्स नंबर जो भी है होलसेल प्राइस का, जो होलसेल प्राइस का वो 115 है जैन 2008 में कंपेयर टू जैन 2007 में. इट मींस दैट देयर इज़ नेट इंक्रीज इन द प्राइस ऑफ होलसेल कमोडिटीज़ टू द एक्सटेंट ऑफ 15% ड्यूरिंग द ईयर. ठीक है, अब हम क्या करेंगे उसको अगर देखेंगे तो हम ये बता सकते हैं कि होलसेल प्राइस जो है कमोडिटी का वो एक्सटेंट कितना हुआ है, 15% हुआ है ड्यूरिंग द ईयर. एक ईयर में 15% उसमें क्या हुआ है, इंक्रीमेंट हुआ है. सो दस इंडेक्स नंबर इज़ अ स्टैटिस्टिकल डिवाइस. इंडेक्स नंबर एक स्टैटिस्टिकल डिवाइस है फॉर मेजरिंग रिलेटिव चेंज इन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ ग्रुप ऑफ द रिलेटेड वेरिएबल्स ओवर टाइम. ठीक है, इंडेक्स नंबर एक स्टैटिस्टिकल डिवाइस है जो भी रिलेटिव चेंज है, जो भी चेंज को मेजर करने के लिए इन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ ग्रुप, ग्रुप में फॉर अ रिलेटेड वेरिएबल ओवर टाइम, कि जो भी रिलेटेड वेरिएबल्स है ओवर पीरियड ऑफ टाइम में कितना ज़्यादा उनमें चेंजेस आया है. सो कन्वेंशनली इंडेक्स नंबर आर एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज. ठीक है, कन्वेंशनली मीन्स कि अगर हम लोग ट्रेडिशनल भी टाइम देखते हैं तो जो इंडेक्स नंबर है वो किसके टर्म्स में एक्सप्रेस होता था, परसेंटेज के. सो ऑफ द टू पीरियड्स द पीरियड विथ विच द कंपैरिजन इज़ टू बी मेड इज़ नोन एज बेस पीरियड. ठीक है, टू पीरियड्स में जिस पीरियड में हम कंपैरिजन करते हैं, मतलब अगर हम 2020 में कंपैरिजन 2015 से कर रहे हैं तो वो 2015 क्या हो जाएगा, बेस ईयर हो जाएगा. सो इफ़ इंडेक्स नंबर इज़ प्रिपेयर्ड to know the how much the price has changed in 2005 from the level 1998. कि अगर हम इंडेक्स नंबर प्रिपेयर कर रहे हैं ये जानने के लिए कि कितना ज़्यादा प्राइस चेंज हुआ है 2005 में फ्रॉम द लेवल 1998 से, तो यहाँ 1998 आपका क्या हो जाएगा, बेस ईयर हो जाएगा. जिसके साथ हमको कंपैरिजन करना है वो आपका बेस पीरियड है. नेक्स्ट कह रहा है द इंडेक्स नंबर ऑफ द बेस पीरियड इज़ ऑलवेज टेकन एज 100. ठीक है,
अगर हम इंडेक्स नंबर का जो इंडेक्स नंबर फॉर द बेस पीरियड, सॉरी इंडेक्स नंबर फॉर द बेस पीरियड, बेस पीरियड के लिए हम हमेशा इंडेक्स नंबर क्या लेंगे, 100 लेंगे. फॉर एग्जांपल इफ़ इंडेक्स ऑफ प्राइस 200 इन 2009 कंपेयर टू 100 इन द बेस ईयर 2011-12, इट सजेस्ट दैट प्राइस हैव राइजेज बाई 100% कंपेयर टू द बेस ईयर. ठीक है, अगर इंडेक्स दिया है, इंडेक्स ऑफ प्राइसेस दिया है आपका 200 2009 में, कंपेयर अगर हम करते हैं इन द बेस ईयर 11-12 में दिया है वो 100, सो इट सजेस्ट डेट, ये बताता है कि प्राइसेस हैव राइजन, प्राइस क्या हो गया, वो राइज हुआ है 100% प्राइस राइज हो गया है कंपेयर टू द बेस ईयर, जब हम उसको बेस ईयर के साथ क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे. सो देयरफॉर स्टडी ऑफ इंडेक्स नंबर हेल्प अस टू नो परसेंटेज चेंज इन द वैल्यूज ऑफ डिफरेंट वेरिएबल्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम रेफरेंस टू द बेस ईयर. ठीक है, तो स्टडी ऑफ इंडेक्स नंबर क्या करता है, ये हेल्प करता है टू नो, ये जानने के लिए परसेंटेज चेंज इन द वैल्यूज ऑफ द डिफरेंट वेरिएबल, कि कितना ज़्यादा जो भी डिफरेंट वेरिएबल्स है उनमें चेंजेस आया है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, डिफरेंट पीरियड ऑफ टाइम में विथ रेफरेंस टू द बेस ईयर, बेस ईयर के रेफरेंस में. ओके, सो नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट टॉपिक है फीचर्स और द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इंडेक्स नंबर. सो व्हाट आर द डिफरेंट फीचर्स एंड द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इंडेक्स नंबर. सो फॉलोइंग आर द इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द इंडेक्स नंबर. सो इंडेक्स नंबर आर स्पेशलाइज्ड एवरेजेस, जो इंडेक्स नंबर है वो स्पेशलाइज्ड एवरेजेस है. सो वी हैव स्टडीड इन द प्रीवियस चैप्टर, हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा है दैट एवरेजेस लाइक अर्थमेटिक मीन, मीडियन और मोड रिप्रेजेंट अ ग्रुप ऑफ वेरिएबल्स. ठीक है, जो भी आपके एवरेजेस होते हैं लाइक अर्थमेटिक मीन, मीडियन, मोड, वो क्या करते हैं, वो रिप्रेजेंट करते हैं ग्रुप ऑफ वेरिएबल, ग्रुप ऑफ वेरिएबल को रिप्रेजेंट करते हैं. एवरेज हैव अ लिमिटेशन, एवरेज के लिमिटेशन होते हैं दैट इफ़ यूनिट इन विच टू और मोर सेट्स ऑफ डेटा आर एक्सप्रेस्ड आर डिफरेंट then they cannot be used to compare the series. अगर हम कहते हैं कि अगर दो और दो से ज़्यादा जो set of data है वो differently express हुए हैं तो हम उन series को compare नहीं कर सकते हैं. So index number are used for comparison in such situation. तो index number को हम क्यों use करते हैं, कि ऐसे situation में जिस situation में हम averages use नहीं कर पा रहे हैं mean, median, mode, उस कंडीशन में हम कंपेयर करने के लिए इंडेक्स नंबर को यूज़ कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल व्हाइल कंस्ट्रक्टिंग द कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स द वेरियस गुड्स एंड द सर्विसेज लाइक गुड, क्लोथिंग, इलेक्ट्रिसिटी, फ्यूल एक्सेट्रा आर एक्सप्रेस इन द डिफरेंट यूनिट्स. ओके, अगर हम कंस्ट्रक्ट क्या करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स द वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज, जो बहुत सारे वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज हैं लाइक फूड हो गया आपका, क्लोथिंग हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, फ्यूल हो गया, एक्सप्रेस किस में होते हैं, डिफरेंट यूनिट्स में होते हैं, एंड एवरेज ऑफ ऑल दीज गुड्स एंड सर्विसेज इज कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द टेक्निक्स ऑफ द इंडेक्स नंबर. ठीक है, अगर हमको एवरेज कैलकुलेट करना है इन सारे गुड्स एंड सर्विसेज का तो इस कैलकुलेटेड कैसे वो कैलकुलेट होगा, बाय यूजिंग द टेक्निक्स ऑफ द इंडेक्स नंबर, कि जो भी टेक्निक है इंडेक्स नंबर की उसको यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं. नेक्स्ट है आपका इंडेक्स नंबर आर द मेजर्स ऑफ द रिलेटिव चेंजेस. इंडेक्स नंबर क्या है, वो मेजर है फॉर द रिलेटिव चेंजेस. सो इंडेक्स नंबर मेजर रिलेटिव चेंजेस इन द वेरिएबल ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. इंडेक्स नंबर क्या मेजर करता है, कि परसेंटेज चेंज कितना ज़्यादा वेरिएबल में हुआ है पीरियड ऑफ टाइम में. इंडेक्स नंबर आर एक्सप्रेस इन परसेंटेज. इंडेक्स नंबर क्या है, वो परसेंटेज में एक्सप्रेस होता है. दीज प्रेजेंट एस्टिमेट ऑफ द परसेंटेज चेंज इन द वेरिएबल ओवर टाइम विद द रेफरेंस टू सम बेसिक ईयर. तो ये जो प्रेजेंट एस्टिमेट्स है, प्रेजेंट परसेंटेज चेंज इन द वेरिएबल्स ओवर टाइम का, वो विद रेफरेंस सम बेसिक ईयर के रेफरेंस में वो प्रेजेंट होता है. फॉर एग्जांपल इफ़ द इंडेक्स नंबर ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इज़ 128 इन 1997 compared to 1996, it means that there is net increase in the industrial production to the extent of 28%. क्योंकि हम लोग
क्या अभी पढ़ा था, क्योंकि बेस ईयर में हम 100 को लेके चलते हैं। तो अगर 128 दिया है तो हम ये कंपेयर ये देख लेते हैं कि वो 28% उसमें क्या हुआ होगा, इंक्रीज हुआ होगा। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है आपका, इंडेक्स नंबर मेजर चेंजेस इन कॉम्पोजिट एंड कॉम्प्लेक्स फेनोमेनन। इंडेक्स नंबर क्या करता है, यूज़ होता है मेजर चेंज इन दी मैग्नीट्यूड ऑफ दिस सर्टेन फेनोमेनन। इंडेक्स नंबर क्या यूज़ होता है मेजर करने के लिए, कि जो भी सर्टेन फेनोमेनन में मेजर करने के लिए विच आर नॉट कैपेबल ऑफ डायरेक्ट मेजरमेंट, जिसमें क्या है जो कैपेबल नहीं है कि हम उनका डायरेक्ट मेजरमेंट कर सकें। सो इट इज़ बिकॉज सर्टेन फेनोमेना आर कॉम्पोजिट एंड द कॉम्प्लेक्स नेचर। ठीक है, इसलिए सर्टेन जो फेनोमेना हैं वो क्या होते हैं, वो कॉम्पोजिट और कॉम्प्लेक्स नेचर में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वी कैन नॉट मेजर डायरेक्टली सम फेनोमेना सच एज स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, कॉस्ट ऑफ लिविंग, वैल्यू ऑफ मनी, परचेजिंग पावर ऑफ पीपल। ओके, हमें क्या है कि कुछ कुछ हम मेजर्स को हम डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते हैं। जैसे हो गया स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग किसी का मेजर करना है, या कॉस्ट ऑफ लिविंग मेजर करना है, वैल्यू ऑफ मनी क्या, मनी की क्या वैल्यू है, लोगों की पावर क्या है, परचेजिंग पावर, तो वी कैन नॉट यूज़ डायरेक्टली दीज फेनोमेना टू मेजर। तो देयरफोर वी स्टडी रिलेटिव चेंजेस। हम उसको क्या करेंगे, रिलेटिव चेंजेस पढ़ेंगे, मतलब परसेंटेज के फॉर्म में देखेंगे इन सच फेनोमेना बाय स्टडिंग वेरिएशन इन दीज वैल्यूज़, कि इन सारे वैल्यूज़ में कितना ज़्यादा चेंजेस आया है। जैसे अभी हमको करना है कि हमको स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखनी है, अभी किसी भी इंडिविजुअल की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखनी है अभी प्रेजेंट, तो हम कैसे बता सकते हैं कि वो उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज और डिक्रीज हुई, अनटिल एंड अनलेस जब हम किसी प्रीवियस सिचुएशन के साथ उसको कंपेयर नहीं करेंगे। इसलिए क्या होता है, इसमें क्या रिलेटिव चेंज हमको देखना पड़ता है कि कितना ज़्यादा चेंजेस आया है। ठीक है, नेक्स्ट कह रहा है बेसिस ऑफ कंपैरिजन। सो इंडेक्स नंबर आर कंस्ट्रक्टेड टू मेक कंपैरिजन ओवर डिफरेंट टाइम पीरियड। ठीक है, इंडेक्स नंबर क्यों कंस्ट्रक्ट होता है, कंपेयर करने के लिए डिफरेंट टाइम पीरियड्स को, जो भी डिफरेंट टाइम पीरियड्स हैं उसको कंपेयर करने के लिए विथ रेफरेंस टू दी सम बेस ईयर, कुछ बेस ईयर के रेफरेंस में। इन अदर वर्ड्स, इंडेक्स नंबर मेजर चेंजेस इन द वेरिएबल ओवर टाइम विथ रेफरेंस टू द बेस ईयर। ठीक है, जो इंडेक्स नंबर क्या करता है, मेजर करता है चेंज इन द वेरिएबल ऑफ ओवर टाइम, ओवर टाइम कितना चेंज हुआ है विथ रेफरेंस टू बेस ईयर के रेफरेंस में। सो इंडेक्स नंबर मेजर चेंजेस एंड कंपेयर्ड इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ डिफरेंट बिजनेस यूनिट। इंडेक्स नंबर मेजर क्या करता है, जो भी चेंजेस हुआ है कंपेयर करता है इकोनॉमिक कंडीशन को ऑफ द डिफरेंट बिजनेस यूनिट, जो भी डिफरेंट बिजनेस यूनिट्स हैं, एंड डिफरेंट प्लेसेस, जो डिफरेंट प्लेसेस हैं, डिफरेंट कंट्रीज हैं, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, डिफरेंट पीरियड ऑफ टाइम पे, इन रिलेशन टू सम बेसिक ईयर, इन रिलेशन टू सम बेस ईयर, कुछ बेस ईयर के रिलेशन में हम इनको स्टडी करते हैं। एडवांटेजेस ऑफ द इंडेक्स नंबर। सो इंडेक्स नंबर आर डिजाइन फॉर द पर्टिकुलर पर्पस, दैट इज़ टू मेजर चेंज इन द ग्रुप ऑफ द रिलेटेड आइटम्स, सो दैट साइंटिफिक स्टेटमेंट अबाउट सच चेंजेस कैन बी मेड। ओके, इंडेक्स नंबर क्यों क्या होता है, डिज़ाइन होता है पर्टिकुलर पर्पस के लिए, हर पर्पस के लिए वो डिज़ाइन होता है। दैट इज़ मेजर चेंज इन द ग्रुप ऑफ द रिलेटेड आइटम, जो भी मेजर चेंज करना है रिलेटेड आइटम्स के ग्रुप में, जो भी चेंज हुआ है उसको मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। सो दैट साइंटिफिक स्टेटमेंट अबाउट सच चेंजेस कैन बी मेड, कि उन जो सारे स्टेटमेंट हैं, मतलब जो भी चेंजेस हुए हैं उनका हम एक साइंटिफिक स्टेटमेंट बना सके। सो इंडेक्स नंबर आर इनडिस्पेंसिबल मेजर्स टू स्टडी द इकोनॉमिक्स एनालिसिस। ओके, थ्रू द इंडेक्स नंबर वी कैन स्टडी द डिफरेंट इकोनॉमिक्स एनालिसिस, वी कैन डू द डिफरेंट इकोनॉमिक एनालिसिस ऑल्सो। सो लेट अस सी हाउ द इंडेक्स नंबर्स आर यूजफुल। ठीक है, अब हम ये देखते हैं कि कैसे जो है इंडेक्स नंबर क्या है वो यूजफुल है। सो हेल्पफुल इन फॉर्मुलेशन ऑफ द पॉलिसीज। सो इंडेक्स नंबर हेल्प गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट इंटिटीज टू मेक पॉलिसीज ऑन द बेसिस ऑफ ट्रेंड एनालाइज्ड बाई इंडेक्स नंबर। ओके, इंडेक्स नंबर क्या करता है, हेल्प करता है गवर्नमेंट को और नॉन गवर्नमेंट इंटिटीज़ जो हैं टू मेक
पॉलिसीज को बनाने के लिए ऑन द बेसिस ऑफ द ट्रेंड्स एनालाइज्ड बाय द इंडेक्स नंबर. ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ ट्रेंड्स, जो भी ट्रेंड्स हैं जो एनालाइज किसके थ्रू हो रहे हैं, बाय द इंडेक्स नंबर के थ्रू. सो इंडेक्स नंबर आर द मेजर्स ऑफ द स्टडिंग चेंजेस, सॉरी, ऑफ द स्टडिंग चेंजेस इन रिलेटेड वेरिएबल्स एंड दे गिव अस ट्रेंड्स ऑफ चेंज इन दीज वेरिएबल. ठीक है, इंडेक्स नंबर क्या होता है, मेजर करता है, मेजर्स ऑफ द स्टडिंग चेंजेस, जो भी चेंजेस हैं उनको मेजर करता है इन द रिलेटेड वेरिएबल्स एंड दे गिव अस. ओके, एंड दे गिव अस ट्रेंड्स ऑफ चेंज इन दीज वेरिएबल्स. ओके, सो इंडेक्स नंबर मेजर द स्टडिंग चेंजेस इन द रिलेटेड वेरिएबल्स, जो भी रिलेटेड वेरिएबल्स हैं, एंड दे गिव्स अस, ये क्या देता है, ट्रेंड्स ऑफ द चेंज इन दीज वेरिएबल्स, कि उनका ट्रेंड कैसा है, कि ये सारे वेरिएबल्स कैसे चेंज हो रहे हैं. सो बेस्ड ऑन दीज टेंडेंसी मैनी पॉलिसीज डिसीजंस आर टेकन. ठीक है, इन सारे टेंडेंसी पे बेस्ड होता है तो बहुत सारे पॉलिसी क्या होते हैं, डिसीजन उनके बेसिस पे लिए जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स विल हेल्प द गवर्नमेंट टू डिसाइड द इंक्रीज इन द डियरनेस अलाउंसेस, जिसको डीए बोलते हैं. ठीक है, कि कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स क्या करता है, हेल्प करता है गवर्नमेंट को ये डिसाइड करने के लिए कि जो भी इम्प्लॉयज़ हैं उनका जो डियरनेस अलाउंसेस हैं उनको कितना ज़्यादा इंक्रीज़ किया जाए. नेक्स्ट एडवांटेज है, हेल्पफुल इन मेजरिंग इन्फ्लेशन और द डिफ्लेशन. सो इंडेक्स नंबर प्रिपेयर टू नो द चेंजेस इन द प्राइस लेवल विल हेल्प अस टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मनी ओवर अ टाइम पीरियड. ठीक है, इंडेक्स नंबर क्या करता है, प्रिपेयर किया जाता है ये जानने के लिए कि जो भी प्राइस है उसमें कितना ज़्यादा चेंजेस आया है, विच विल हेल्प अस, ये हेल्प करता है टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मनी, कि मनी की वैल्यू क्या है ओवर द टाइम पीरियड, डिफरेंट टाइम पीरियड में मनी की वैल्यू क्या है. सो इट विल हेल्प अस टू असेस द परचेजिंग पावर ऑफ मनी. ये हेल्प करता है कि परचेजिंग पावर ऑफ मनी, कि कितना लोगों की परचेजिंग पावर है, मनी की कितनी परचेजिंग पावर है उसको असेस कर सके. सो दिस विल फर्दर हेल्प अस टू असेस इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन इन द इकॉनमी. फिर ये क्या करता है, ये हेल्प करता है ये असेस करने के लिए कि इकॉनमी में इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन कितना है, उसको हम कैसे असेस कर सकते हैं. अकॉर्डिंगली मेजर कैन बी टेकन टू करेक्ट द इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन. सो उसके अकॉर्डिंग हम डिफरेंट मेजर्स को ले सकते हैं कि हम कैसे इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को ठीक करें. नेक्स्ट है आपका हेल्पफुल इन नोइंग द चेंजेस इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. सो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स विल हेल्प अस टू असेस द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ अ पीपल. ठीक है, कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या करता है, हेल्प करता है पीपल की ये जानने के लिए कि लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पीपल के क्या हैं. वी विल कम टू नो, हम जानते हैं डैट इफ़ द वैल्यू ऑफ मनी हैज़ फॉलन, अगर जो भी मनी की वैल्यू है वो फॉल करती है देन स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में डिक्लाइन. अब अगर मनी की वैल्यू भी फॉल करेगी तो जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी फॉल करेगा डिस्पाइट ऑफ इंक्रीज इन द मॉनिटरी इनकम, कि मॉनिटरी इनकम के इंक्रीज़ होने की वजह के उसके प्लेस पे क्या होगा, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है लोगों की फॉल करेगी. दस इंडेक्स नंबर विल इंडिकेट द इफेक्ट ऑफ रियल इनकम ऑफ द पीपल. इसलिए जो इंडेक्स नंबर है वो क्या करता है, लोगों की जो रियल इनकम है पीपल की उसी को वो क्या करता है, इंडिकेट करता है, विल इंडिकेट द इफेक्ट, कि रियल इनकम जो पीपल की है उसको इंडिकेट करता है. सो अकॉर्डिंगली एडजस्टमेंट इन सैलरीज एंड द अलाउंसेज ऑफ द एम्प्लॉयज़. ठीक है, जो एडजस्टमेंट है इन सैलरीज में और अलाउंसेज लोगों के जो एम्प्लॉयज़ के हैं, कैन बी मेड बाई द एम्प्लॉयर्स. वो उसके थ्रू क्या है कि एम्प्लॉयर्स क्या है उसको एम्प्लॉयर्स बना सके कि जो भी सैलरी में एडजस्टमेंट करना है एज वेल एज जो आपके अलाउंसेज में एम्प्लॉयज़ के एडजस्टमेंट करना है उसको एम्प्लॉयर्स कर सके. सो इन अदर वर्ड्स द कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स वुड सजेस्ट और इंडिकेट इंक्रीज इन सैलरीज एंड दी अलाउंसेस. ठीक है, इसमें ये कह रहा है कि जो भी एडजस्टमेंट हमें करना है इन दी सैलरीज एंड दी अलाउंसेस
ऑफ द एम्प्लॉय, जो भी अलाउंसेज डिफरेंट एम्प्लॉयज़ को मिल रहे हैं, कैन बी मेड बाय द एम्प्लॉयर्स। वो क्या है, वो एम्प्लॉयज़ के वो बनाएगा, उसको प्रिपेयर करेगा। सो इन अदर वर्ड्स द कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स नंबर, जो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स नंबर है, वुड सजेस्ट और इंडिकेट, वो क्या करेगा, वो सजेस्ट करेगा और इंडिकेट करेगा, वो बताएगा इंक्रीज़ इन दी सैलरीज़ एंड दी अलाउंसेस, कि जो भी एम्प्लॉयज़ की कितनी सैलरीज़ में इंक्रीज़ हुआ है और उनके अलाउंसेस में कितना इंक्रीज़ हुआ है, विच इज़ मेड बाई दी एम्प्लॉयर्स।